अस्सलाम वालेकुम। ये भाई 3 बंडल लेके आए अल आसिफ से। एक ऊपर है, एक इस तरफ रखा हुआ है, एक यहाँ। अब ये रखा है हमने ऑफिस में, जो साईं का हेड ऑफिस है। जब आप कहेंगे, अगर आप खुद बांटेंगे तब भी रखे रहेंगे, अगर हमें इजाज़त मिलेगी तो हम बांटेंगे। आपको फिर जिस जिस बंदे को देंगे उसकी तस्वीर और उसका छोटा सा वीडियो और फिर लिस्ट में नाम भी रखेंगे कि ये चीज़ फ़लाँ फ़लाँ बंदे तक पहुंच गई है। ये हेड ऑफिस है, यहाँ पे हमने जो है ये सामान रखा है। इंशाल्लाह ताला कोई इधर उधर चीज़ नहीं होगी। बड़ी मेहरबानी सोलंकी साहब। ये सोलंकी साहब ने कहा आपकी एक चीज़ भी इधर उधर नहीं होगी। बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। अब ये बंद शुंद होते कन हाणे हले तो